everyone, I'm Bhavna Sahni, back with the new video for class 11th, and in this video we are doing the chapter The Portrait of a Lady. This is a very beautiful chapter written by Kushwant Singh, so let's get started to this one. Of a Lady by Kushwant Singh. So let's read this chapter and let's see what it is all about. This is a very beautiful chapter if you understand it very carefully. So narrator is reading, "My grandmother, like everybody's grandmother, was an old woman." So now the narrator is saying, "Meri grandmother, jaise sabki grandmother old woman hoti hai, waise hi meri grandmother old woman hai. She had been old and wrinkled for 20 years that I had known for her." So here we can guess the age of the narrator, right? That is 20 years. So basically the poet is saying ki maine last 20 years se jitna dekha hai, meri grandmother last 20 years se same likhti hai, with the face old and wrinkled. Alright, people said that she had once been young and pretty and had even had a husband, but that was hard to believe. Basically he was saying ki log kehte hain ki my grandmother was once a young lady, a pretty lady, and in fact unka husband bhi tha, but it is hard to believe. So basically when poet was born, he had seen his grandmother old and wrinkled and without her husband. That means her husband was dead, right? "My grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room." अब वो बोल रहे हैं कि मेरे जो grandfather का portrait है, picture है, it was hung above the mantelpiece in the drawing room. He wore a big turban and loose fitting clothes. अब उस picture में he is wearing a turban, and turban के साथ जो उन्होंने कपड़े पहने हुए हैं वो बहुत ज़्यादा loose है. Right, his long white beard covered with the best part of his chest, and he looked at least 100 years old. So unki jo white long beard thi jo chest tak aa rahi thi, moreover us video mein wo us picture mein wo 100 years ke lag rahe the. He did not look the sort of a person who would have a wife or a children. मतलब उनको देख के ऐसे इंसान वो नहीं लग रहे थे जिनकी वाइफ या बच्चे होंगे. ही लुक्ड एज इफ ही कुड ओनली हैव लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ ग्रैंड चिल्ड्रन. उनको देख के लग रहा था उनके बहुत ही सारे ग्रैंड चिल्ड्रन होंगे, क्योंकि उनकी एज इतनी ज्यादा लग रही थी पिक्चर में. As for my grandmother being young and pretty, जो मेरी grandmother थी वो बहुत young और pretty थी अपनी age में. The thought was almost revolting, कि ये जो thought था almost ही उनके दिमाग में घूम रहा था, how she can be so pretty and young, क्योंकि मैंने तो उन्हें कभी ऐसे नहीं देखा. Moreover जो उनके husband है वो भी 100 years के लग रहे हैं. She often told us of the games she used to play as a child. तो grandmother जो है narrator को वो games बताती थी जब वो जो वो अपने बचपन में खेलती थी. That seemed quite absurd and undignified on her part, and we treated it like the fables of the prophet she used to tell us. तो वो बहुत ज़्यादा absurd और undignified लगती थी उनके part से, ठीक है? तो उन्होंने उस चीज़ को ऐसे ही treat किया, that they were the stories of the prophet, मतलब prophets की story, God की story वो जो सुनाती थी, she used to tell us. तो उन्होंने उसी story को, अब उनकी story को भी ऐसे ही treat किया, right? She had always been short and fat and slightly bent. So now the narrator is telling the physical appearance of her grandmother, or of his grandmother. We can say that she was short, she was slightly bent, she was fat, right? Her face was crisscross of wrinkles running from everywhere to everywhere. तो पूरे face पे उनके wrinkles थे, crisscross wrinkles थे. No, we were certain she had always been as we had known her. तो ऐसे लग रहा था, no we were certain, that poet was sure कि वो जैसी अभी दिखती है वो वैसे ही होंगी. She might not be young and pretty. वो ये poet ने सोचा, right? Now let's read this. Old, so terribly old that she counted not have grown older. मतलब वो इतनी old दिखती थी कि इससे ज़्यादा old क्या होंगी, right?
एंड ही हैड स्टेड एट द सेम एज फॉर 20 ईयर्स, और ऐसा लगता था दैट शी हैड स्टेड फॉर द सेम एज, मतलब लास्ट 20 ईयर्स से उनकी एज सेम है, वो ग्रो ही नहीं हो रही है. ठीक है, शी कुड नेवर हैव बीन प्रिटी बट शी वॉज ऑलवेज ब्यूटिफुल. नाउ नरेटर इज सेइंग कि प्रिटी तो आई डोंट थिंक वो कभी होंगे बिकॉज लास्ट 20 ईयर्स से मैं उन्हें ऐसे ही देख रहा हूँ, बट यस शी वॉज ब्यूटिफुल. राइट, शी होबल्ड अबाउट द हाउस इन स्पॉटलेस वाइट विद वन हैंड रेस्टिंग ऑन हर वेस्ट टू बैलेंस हर स्टूप एंड द अदर टेलिंग द बीड्स ऑफ हर रोजरी. तो अब वो बता रही है शी होबल्ड अबाउट द हाउस, दैट मीन्स शी मूव्ड अराउंड द हाउस इन अ स्पॉटलेस वाइट क्लोथ्स. ठीक है, वन हैंड ऑन हर वेस्ट, लाइक शी वॉज लिटिल बेंड, तो वन हैंड ऑन हर वेस्ट, राइट, एंड अदर ऑन द अदर हैंड शी हैड द रोजरी बीड्स जिसपे वो अपने पूजा करती होंगी, काइंड ऑफ अ थिंग, राइट. Her silver locks were scattered untidily over her pale, puckered face, and her lips constantly moved in an audible prayer. Her silver locks, basically silver बाल, बालों से compare किया गया है. ठीक है, it was scattered untidily, मतलब बहुत गंदे से उन्होंने बाल बांधे हुए थे, over her pale face, puckered face. ठीक है, उनके जो lips थे they were constantly moving because she was speaking an inaudible prayer, जो किसी को नहीं सुनाई दे रही थी. Yes, she was beautiful. ठीक है, अब उन्होंने कहा, the narrator said कि जो उनकी ग्रैंड मदर थी वो बहुत ब्यूटिफुल थी. शी वॉज लाइक द विंटर लैंडस्केप इन द माउंटेन एन एक्सपेंस ऑफ प्योर वाइट सेरेनिटी ब्रीदिंग पीस एंड कंटेंटमेंट. सो नाउ द पोएट इज कंपेयरिंग हर ग्रैंड मदर, या पोएट इज कंपेयरिंग हिज ग्रैंड मदर लाइक अ लैंडस्केप इन द माउंटेन, जो कि बहुत पेल हो चुकी है, एंड शी वॉज वेरी प्योर, हमेशा पीस में रहती थी. वाइट सेरेनिटी प्योर से कंपेयर किया गया है, पीस से कंपेयर किया गया है, एंड शी हैड अ ब्रीदिंग पीस एंड कंटेंटमेंट, शी वॉज लिविंग अ लाइफ वेरी पीसफुली. ऑल राइट, माई ग्रैंड मदर एंड आई वर गुड फ्रेंड्स. नाउ ग्रैंड मदर एंड द नरेटर दोनों बहुत अच्छे फ्रेंड्स थे. माई पेरेंट्स लेफ्ट मी विद हर व्हेन दे वेंट टू लिव इन द सिटी एंड वी वर कॉन्स्टेंटली टुगेदर. अब जो पेरेंट्स थे वो उन नरेटर के पेरेंट्स जो थे वो विलेज से सिटी चले गए थे सेटल होने, एंड दे लेफ्ट द ग्रैंड मदर एंड द चाइल्ड इन द विलेज ओनली बिकॉज दे वॉन्टेड टू get settled there and then they wanted to call them, right? She used to wake me up in the morning and get me ready for school. Ab subah subah grandmother kya karti thi, narrator ko uthati thi, usko school leke jati thi. She said her morning prayer in the monotonous sing song while she bathed and dressed me in the hope that I would listen and get to know it by heart. ठीक है, अब continuously वो monotonous way में prayer गाती थी जब वो narrator को तैयार करती थी, उसको dress up करती थी, and she was thinking कि अगर मैं continuously अब अपने grand child के आगे ये prayer गा रही हूँ तो शायद उसको भी ये prayer याद हो जाए. I listened because I loved her voice but never bothered to learn it. अब उन्होंने वो सुना because he always loved to listen that prayers, he always loved to listen her voice but he never bothered to learn that prayer. Then she would fetch my wooden slate which she had already washed and plastered with yellow chalk, a tiny earthen inkpot and a red pen, tie them all in a bundle and hand it to me. फिर grandmother क्या करती है, उनकी वो जो स्लेट होती है जिसके ऊपर हम लिखते हैं, जिसको उन्होंने already साफ कर दिया था, ठीक है, it was plastered with the chalk, फिर उसके बाद उनका ink pot, red pen सब एक bundle में tie करके वो author को पढ़ा, narrator को पकड़ाती थी. After a breakfast of a thick stale chapati with a little butter and sugar spread on it, we went to school. अब ब्रेकफास्ट के बाद, ब्रेकफास्ट में वो क्या खाते थे, थिक और स्टेल चपाती जिसमें थोड़ा बहुत बटर लगा होता था, शुगर लगा हुआ था, एंड इट वाज स्प्रेड ऑन इट. फिर वो स्कूल जाते थे, शी कैरीड सेवरल स्टेल चपाती विद हर, वो अपने साथ कुछ स्टेल चपाती मीन्स एक दिन पुरानी चपाती भी लेकर जाती थी फॉर द विलेज डॉग्स. ऑलराइट, सो लेट्स रीड इट फर्दर. ओके, सो नागे, my grandmother always went to school with me because the school was attached to the temple. ab uski jo grandmother thi hamesha uske sath school jati thi kyunki ye school tha, school ke sath hi a temple attached tha, right. the priest taught us the alphabet and the morning prayer. to jahan pe jo priest hote the wo school mein jo priest hote the wo unko kya sikhate the, alphabet plus morning prayer.
While the children sat in the rows on either side of the veranda singing the alphabet or the prayer in chorus, my grandmother sat inside reading the scripture. अब जब वरांडा में बच्चे बैठे होते थे रोज में, राइट, तो जब वो प्रीस्ट उन्हें प्रेयर्स और अल्फाबेट सिखाते थे तो बच्चे वो चीज़ें रिपीट करते थे, ठीक है, कोरस में. और ग्रैंडमदर अंदर बैठी हुई थी इनसाइड द टेम्पल एंड शी वॉज रीडिंग द स्क्रिप्चर्स. ठीक है, व्हेन वी हैड बोथ फिनिश्ड वी वुड वॉक बैक टुगेदर. अब जो उनका प्रेयर, ग्रैंडमदर की प्रेयर और बेबी का स्कूल, ग्रैंड चाइल्ड का स्कूल जब खत्म हो जाता था तो दोनों वो अपने घर जाते थे. This time the village dogs would meet us at the temple door. और temple door पे उनको villagers के dog मिलते थे जिनको वो stale चपाती देते थे. They followed us to our home, growling and fighting with each other. क्यों dogs आपस में लड़ते थे, growl करते थे? क्योंकि उनको चपाती देती थी grandmother, जो उनके पास फेंकती थी, तो वो आपस में एक दूसरे से चपाती छीनने के लिए लड़ते थे. Right? When my parents were comfortably settled in city, they sent for us. अब जब parents वहाँ पे comfortably settle हो गए तो उन्होंने grandmother और grandchild को वहाँ बुलाया, अपने बच्चे को और अपनी mother को वहाँ पर बुलाया. That was a turning point in our friendship. और यहाँ से poet और author, narrator और narrator की grandmother के बीच में बहुत ज़्यादा टर्निंग पॉइंट आया उनके फ्रेंडशिप में, राइट. ऑल्दो वी शेयर द सेम रूम, माई ग्रैंड मदर नो लॉन्गर केम टू स्कूल विद मी. आप दोनों सिटी में भी सेम रूम शेयर करते थे, बट जैसे विलेज में ग्रैंड मदर ग्रैंड चाइल्ड के साथ स्कूल जाती थी, यहाँ पे ग्रैंड मदर सिटी में ग्रैंड चाइल्ड के साथ स्कूल नहीं जाती थी. आई यूज टू गो टू एन इंग्लिश स्कूल इन अ मोटर बस. तो वो बस में स्कूल जाता था एंड ही वेंट टू अ इंग्लिश स्कूल. ऑल राइट, देर नो डॉग्स इन द स्ट्रीट, स्ट्रीट्स में डॉग्स नहीं थे. शी टुक टू फीडिंग स्पैरोज इन द कोर्ट यार्ड फॉर आर सिटी हाउस. तो जो उनका सिटी हाउस था उसके कोर्ट यार्ड में वो स्पैरोज को फीड करती थी, क्योंकि अब डॉग्स नहीं होते वहाँ पे. As the years rolled by, we saw less of each other. जैसे जैसे years बढ़ते गए, they both जो है दोनों एक दूसरे से बहुत कम मिलने लग गए. For some time she continued to wake me up. थोड़े टाइम तक जो grandmother थी वो grandchild को उठाती थी सुबह, उनको उसको ready करती थी school के लिए. And when I come back, she would ask me what the teacher. When I come back, she would ask me what the teacher had taught me. और थोड़े टाइम तक ये भी उन्होंने पूछा कि टीचर ने उन्हें क्या पढ़ाया जब वो स्कूल से वापस आते थे. I would tell her English words and little things of Western science and learning. अब वो grandmother को क्या बताते थे, English words सीखे कुछ, Western science से चीज़ें related सीखी, law of gravity, Archimedes principle, world being ग्राउंड, ये सब चीज़ें जो narrator है वो अपनी grandmother को बताते थे कि मैंने ये सीखा. And this made her unhappy क्योंकि उनको इनमें से कुछ भी नहीं पता था. She could not help me with my lesson. She was unhappy क्योंकि जो grandmother है वो grandchild की उनका होमवर्क करने में हेल्प नहीं कर सकती थी. शी डिड नॉट बिलीव इन द थिंग्स दे टॉट एट इंग्लिश स्कूल एंड वॉज डिस्ट्रेट दैट देर वॉज नो टीचिंग अबाउट गॉड एंड द स्क्रिप्चर्स. ठीक है, तो वो टेंशन में रहने लग गई बिकॉज उन्हें कुछ भी समझ नहीं आता था कि इंग्लिश स्कूल में क्या पढ़ाया जाता है, क्या सही है क्या गलत है. उन्हें बिल्कुल भी बिलीव नहीं था जो इंग्लिश स्कूल में पढ़ाया जाता था. एंड शी वॉज सैड क्योंकि इंग्लिश स्कूल में गॉड और स्क्रिप्चर से रिलेटेड नहीं पढ़ाया जाता था. One day I announced that we were being given music lesson. तो एक दिन उसने अपनी grandmother को बताया कि हमें music lesson सिखाए जा रहे हैं, right? She was very disturbed. उसके बाद वो बहुत ज़्यादा disturbed हो गई. To her music had lured. One day I announced that we were being To her music had lewd association. Lewd association means something जो badly, bad चीज़ों से, गलत चीज़ों से relate किया जाता है. It was the monopoly of harlots and beggar. ठीक है, ये monopoly थी harlots and beggar की, मतलब prostitutions और beggars में music सिखाए जाते थे. And it was not meant for gentle folk. It was not meant for gentle man or gentle family. She said nothing but her silence meant disapproval. तो उन्होंने उस चीज़ के लिए मना नहीं किया, बट जो उनकी साइलेंस थी वो डिसअप्रूवल दिखा रही थी इस चीज़ को लेके. She rarely talked to me after that. तो उसके बाद उन्होंने ग्रैंड चाइल्ड से बात करनी ही बिल्कुल बंद कर दी थी, राइट. देन मूविंग अहेड, लेट्स रीड दिस.
When I went up to university, जब मैं यूनिवर्सिटी में गया, आई वॉज गिवन अ रूम ऑफ माई ओन. तो मुझे मेरा रूम मिल गया. द कॉमन लिंक ऑफ फ्रेंडशिप वॉज स्नैप. अब जो कॉमन लिंक था दोनों की फ्रेंडशिप का, दैट वॉज द कॉमन रूम, अब वो भी खत्म हो गया. माई ग्रैंड मदर एक्सेप्टेड हर सेक्युलेशन विद रेजिग्नेशन. मैं उसकी जो ग्रैंड मदर है, उन्होंने वो इस सेपरेशन को एक्सेप्ट किया जस्ट विद रेजिग्नेशन. मतलब शी डिड नॉट, शी वॉज नॉट हैप्पी विद इट, बट शी हैड टू एक्सेप्ट इट. शी डिड नॉट हैव एनी अदर ऑप्शन. शी डिड नॉट हैव एनी अदर ऑप्शन. शी रियली लेफ्ट हर स्पिनिंग व्हील टू वो टॉक टू एनी वन. तो वो किसी से भी बात नहीं करती थी, अपना स्पिनिंग व्हील पे लगी रहती थी. फ्रॉम सनराइज टू सनसेट शी सैट बाय हर व्हील स्पिनिंग एंड रिसाइटिंग प्रेयर. तो सनराइज से सनसेट तक वो स्पिनिंग व्हील पे ही बैठती थी एंड शी वॉज रिसाइटिंग प्रेयर्स. Only in the afternoon she relaxed for a while to feed the sparrows. Afternoon में ही वो थोड़ा relax करती थी to feed, और उस जिस time वो relax करती थी उस time पे वो sparrows को feed करती थी. While she sat in the veranda, जब वो veranda में बैठी हुई थी, she breaking the breads into little, जब वो veranda में बैठी हुई थी breads को छोटे छोटे pieces में करती थी, and hundred of little birds collected round her creating a veritable bedlam of chirping. और वो सब bird को feeds कराती थी, और जब वो ऐसे फीड कराती थी तो उनके आसपास हंड्रेड्स ऑफ स्पैरो आते थे एंड शी फेल्ट हैप्पी एट दैट मोमेंट. सम केम एंड पोज्ड ऑन हर लेग्स. कुछ उनकी लेग्स के ऊपर बैठते थे, कुछ उनकी शोल्डर्स के ऊपर बैठते थे. सम इवन सैट ऑन हर हेड. शी स्माइल्ड बट नेवर शूड देम अवे. और वो हमेशा खुश होती थी, कभी उन्होंने उनको भगाया नहीं. राइट, इट यूज टू बी द हैप्पीएस्ट हाफ एन आवर ऑफ डे ऑफ हर. तो पूरे दिन में से वो हाफ एन आवर उनका बेस्ट हाफ एन आवर होता था. वेन आई डिसाइडेड टू गो अब्रॉड फॉर फर्दर स्टडीज आई वॉज श्योर माई ग्रैंड मदर वुड बी अपसेट. तो जब ग्रैंड चाइल्ड ने डिसाइड किया, नरेटर ने डिसाइड किया कि वो अब्रॉड जाएंगे स्टडीज के लिए, तो उन्हें पता था कि जो उनकी ग्रैंड मदर है वो बहुत अपसेट होगी. आई वुड बी अवे फॉर 5 ईयर. वो 5 साल के लिए उनसे अलग रहेंगे. एंड एट हर एज वन कुड नेवर टेल. और उनकी एज में कोई नहीं बता सकता कि आगे शी वुड बी एबल टू लिव और नॉट. बट माई ग्रैंड मदर कुड. बट उसको पता था कि उसकी ग्रैंड मदर जी सकती है इतना. शी वॉज नॉट इवन सेंटिमेंटल. वो इतनी सेंटिमेंटल नहीं थी. ठीक है, वो उसको छोड़ने आई थी. शी केम टू लीव मी एट द रेलवे स्टेशन. वहां पे उन्होंने उनसे कोई बात नहीं करी, कोई इमोशन शो नहीं करे. हर लिप्स मूव्ड इन प्रेयर. बस वो प्रेयर ही गा रही थी. ठीक है, हर माइंड वॉज लॉस्ट इन प्रेयर. हर माइंड भी उनका प्रेयर की तरफ ही चल रहा था. हर फिंगर्स वर बिजी टेलिंग द बीज ऑफ हर रोजरी. उनकी जो फिंगर्स थी वो भी रोजरी बीज में, प्रेयर में बिजी थी. साइलेंटली उन्होंने क्या किया, उन्होंने ग्रैंड चाइल्ड के फोरहेड पे किस किया. एंड वेन ग्रैंड चाइल्ड लेफ्ट आई चेरिश द मोस्ट इम्प्रिंट एज फॉर Perhaps the last sign of physical contact between us. So basically when poet left, तो उन्होंने जो last time kiss किया था उनके forehead पे, तो उसको लगा कि ये जो last kiss है, last physical contact है मेरा मेरी grandmother के साथ. Because I don't know whenever I'll be back, my grandmother will be there or not. All right. So moving ahead, let me just read this for you. But that was not so. पर ऐसा नहीं था. After 5 years, I came back home. जब वो 5 साल बाद वापस आया and was met by her at the station. तो grandmother उसको station पे लेने गई थी. She did not look a day older. तो जब वो उसको लेने गई थी तब भी वो उतनी ही लग रही थी. And she was not looking a day older. क्योंकि उससे old बंदा कैसे हो सकता है. She still had no time for words. अभी भी उन्होंने उनसे कोई बात नहीं करी. वो आई, उसको उन्होंने हग किया. एंड जब उन्होंने उसको हग किया नरेटर ने, नरेटर कुड हियर द रिसाइटिंग ऑफ हर प्रेयर्स. इवन ऑन द फर्स्ट डे ऑफ माई अराइवल, जब वो आया था फर्स्ट डे ऑफ अराइवल, इट वॉज द हैप्पीएस्ट मोमेंट फॉर हर. ठीक है, एंड हर हैप्पीएस्ट मोमेंट, जब वो आया था फर्स्ट डे आफ्टर कमिंग बैक, उनके लिए अभी भी हैप्पीएस्ट मोमेंट वही था जब उन्होंने स्पैरोज को फीड किया था. वही हाफ एन आवर उनके लिए हैप्पीएस्ट मोमेंट थे. राइट, इन द इवनिंग अ चेंज केम ओवर. शाम में थोड़ा बहुत उनकी हेल्थ में, उनमें थोड़ा सा चेंज आया. शी डिड नॉट प्रे. उन्होंने प्रे नहीं किया. उन्होंने क्या किया, शी कलेक्टेड द वुमेन ऑफ द नेबरहुड. नेबरहुड से वुमेन को कलेक्ट किया. एक ओल्ड ड्रम खरीदा, एक ओल्ड ड्रम लिया. एंड शी स्टार्टेड टू सिंग. एंड फॉर सेवरल आवर्स शी थम द सैगिंग स्किन ऑफ द डिलेपेटेड ड्रम. दैट मीन्स उन्होंने कुछ घंटों तक उस ड्रम को ऐसे ऐसे बजाया. ठीक है, एंड सॉन्ग ऑफ द होम कमिंग ऑफ वॉरियर्स. और उन्होंने क्या गाया, सॉन्ग्स रिलेटेड टू द होम कमिंग ऑफ वॉरियर. ठीक है,
वी हैड टू परसुएड हर टू स्टॉप टू अवॉइड ओवर स्ट्रेनिंग. तो इन लोगों को, इनकी फैमिली को, नरेटर को, नरेटर की फैमिली को, उनको रोकना पड़ा कि इतना स्ट्रेस मत लो गाने में, सो इनसे उनकी तबीयत खराब हो सकती है. दैट वॉज द फर्स्ट टाइम सिंस आई हैड नोन हर दैट शी डिड नॉट प्ले. तो 20 सालों में या जितने भी टाइम हो गया था, 25 ईयर्स, 20 तो पहले ही हो गए थे प्लस 5, 20, उन 20 सालों में फर्स्ट टाइम ही रियलाइज कि मतलब फर्स्ट टाइम एक ऐसा मोमेंट आया था व्हेन शी डिड नॉट प्रे. द नेक्स्ट मॉर्निंग शी वाज टेकन इल. नेक्स्ट मॉर्निंग वो बीमार हो गई थी. इट वाज अ माइल्ड फीवर, बहुत माइल्ड फीवर था, हल्का फीवर था. एंड डॉक्टर टोल्ड अस दैट इट वुड गो, कि माइल्ड फीवर है वो हो जाएगा ठीक. बट माई ग्रैंड मदर थॉट डिफरेंटली. बट उसकी ग्रैंड मदर का थोड़ा सा सोचना अलग था. शी टोल्ड अस दैट हर एंड वॉज नियर. तो उन्होंने बोला ग्रैंड मदर ने कि मेरा एंड अब आ. शी सेड दैट सिंस ओनली फ्यू आवर्स बिफोर द क्लोज ऑफ द लास्ट चैप्टर ऑफ हर लाइफ शी हैड ओमिटेड टू प्रे. शी वॉज नॉट गोइंग टू वेस्ट एनी मोर टाइम टॉकिंग टू अस. ठीक है. तो अब शी सेड शी थॉट दैट ओनली लास्ट फ्यू आवर्स वर लेफ्ट फॉर हर लाइफ टू एंड. तो शी डो नॉट वॉन्ट टू वेस्ट दैट टाइम टॉकिंग टू देम. सो शी ओमिटेड टू प्रे. वी प्रोटेस्टेड बट शी इग्नोर्ड आवर प्रोटेस्ट. तो इन लोगों ने प्रोटेस्ट किया कि नहीं ऐसा नहीं है, बट उन्होंने उनकी जो प्रोटेस्ट को इग्नोर किया. शी लेव पीसफुली इन बेड प्रेइंग एंड टेलिंग हर वी. तो बहुत आराम से वो लेटी हुई थी एंड शी वॉज प्रेइंग. शी डिड नॉट वॉन्ट टू वेस्ट हर टाइम टॉकिंग. इवन बिफोर वी कुड सस्पेक्ट हर लिप्स स्टॉप मूविंग एंड द रोजरी फेल फ्रॉम हर लाइफलेस फिंगर्स. अ पीसफुल पैलर स्प्रेड ऑन हर फेस एंड वी न्यू दैट शी वॉज डेड. तो प्रेयर गाते गाते सडनली हर लिप्स स्टॉप्ड एंड उनके हाथ में जो रोजरी थी वो नीचे गिर गई. ठीक है. एंड जो उनका फेस था उस पर एकदम से पीसफुलनेस आ गई. राइट. सो देन दे रियलाइज दैट शी वॉज डेड. शी वॉज नो मोर. राइट. वी लिफ्टेड हर ऑफ द बेड. उनको बेड से उठाया एंड जैसे कस्टम्स में होता है उनको ग्राउंड पे लिटाया. एंड कवर्ड हर विद अ रेड श्राउड एंड दे कवर्ड द ग्रैंड मदर विद द रेड श्राउड. After a few hours of mourning, we left her alone to make arrangement for her funeral. तो कुछ घंटों की mourning के बाद उन्होंने उनको grandmother को अकेला छोड़ दिया to make arrangements for her funeral. Right? In the evening, we went to her room with a crude stretcher. Evening में वो उनके रूम में गए एक क्रूड स्ट्रेचर के पास ताकि वो उस स्ट्रेचर पे उनको क्रिमेशन तक लेके जा पाए, क्रिमेट करने के लिए क्रिमेशन ग्राउंड तक लेके जा पाए. द सन वॉज सेटिंग एंड हैड लिट हर रूम एंड वरांडा विद अ ब्लेज ऑफ गोल्डन लाइट. तो सन वॉज अबाउट टू सेट. ठीक है. तो उनका जो रूम था पूरे गोल्डन लाइट से भर गया था जस्ट बिकॉज ऑफ द सन रेज. वी स्टॉप्ड हाफ वे इन द कोर्टयार्ड. अब वो कोर्टयार्ड में रुके ऑल ओवर द वरांडा इन हर रूम राइट अप टू वेयर शी ले डेड. Stiff wrapped in the red shroud, thousands of sparrows sat scattered on the floor. तो जब उन्हें courtyard में रखा गया grandmother को तब thousands of sparrows आ गए just to say her goodbye. Right? There was no chirping. We felt sorry for the birds. मतलब family भी उन birds के लिए sorry feel कर रही थी. And my mother, जो उनकी mother थी, जो narrator की mother थी, उन्होंने जो breads थी sparrows को feed करने के लिए, she broke it into little crumbs जैसे grandmother करती थी. और उनको उन्होंने sparrows को feed कराने के लिए वो आगे करी. ठीक है. She threw it there to them. The sparrows took no notice of the bread, but sparrows ने क्या किया, breads की तरफ देखा भी नहीं. When we carried my grandmother's corpse off, they flew away quietly. तो जब वो grandmother की corpse को, dead body को लेके जा रहे थे cremation के लिए, तो जितने भी sparrows थे, they flew away quietly. And next morning, जो sweeper आया, उन्होंने सारे breadcrumbs को उठा के dustbin में डाल दिया. So this was a beautiful chapter, the portrait of a lady where the grandmother was described and the relationship between the grandchild and the grandmother was described. So I hope you understood this. And if you like my video, do not forget to subscribe my channel. Do not forget to ring the bell icon for my upcoming videos. And yes, do not forget to ring the bell icon. And do not forget to follow me on Instagram, Facebook and Telegram for the notes. I will be uploading the notes there. And if you want an offline and online classes or online classes, you can contact me on the number given below. So I will be meeting you guys super soon in my upcoming videos. So bye bye everyone.